हेलो फ्रेंड्स, आई एम पूनम बड़गुजर, सीनियर केमिस्ट्री फैकल्टी इन विद्या मंदिर क्लासेस. दिस इज आवर फोर्थ लेक्चर ऑफ द वाटर एंड वेयर वी आर गोइंग टू डिस्कस द क्वेश्चंस व्हिच आर हैविंग फ्रॉम द बेसिक लेवल. वी आर गोइंग टू द एडवांस लेवल, राइट? दिस इज एन ओलंपियाड वीक, सो वी हैव टू डिस्कस द एडवांस लेवल ऑल्सो इन दिस लेक्चर. ओके, सो this is the worksheet of the water. It is a basic worksheet, that is 9.1, where the filling the blanks is there and where you have to fill the one word, right? You have the first part is the resources that can be replenished after use. That means ki replenished after use is the, you have to tell it is a renewable or it is a non-renewable resources, right? Water that fit that is fit for human consumption is you can say it is in potable water or importable water, right? Water that easily forms lather with the soap, whether it is in hard water, whether it is in soft water. So I am discussing the third one. आपको ये बताना है कि जो lather form करता है, soft water will form the lather with the soap is known as the soft water, right? And the hard water will form the scum. I told you the white color ka precipitate hamara hard water banata hai. And lather matlab paste type of the thing is formed by the soft water with the soap. And the hard water with the soap will form the scum, right? Now this is, you have to tell with whether it is a true or false, right? So I'm just discussing the fifth one. Water is made available on surface of earth through water cycle. Yes, it is right, because water cycle ke karan hamare surface pe pani hai, right? Water is made available. Okay, calcium hydrogen, third I am discussing, calcium hydrogen carbonate is insoluble in water. कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज इनसॉल्युबल इन वाटर. इफ यू सी तो आप कहोगे कि हमने ये चैप्टर में पढ़ा ही नहीं है, बट इट इज इन हार्ड वाटर वेयर कैल्शियम एंड मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट्स आर सॉल्युबल इन वाटर, दैट इज नोन एज द हार्ड वाटर. यस, इट इज ट्रू दैट कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज सॉल्युबल इन वाटर. सो हार्ड वाटर कैन बी सीन विद द हेल्प ऑफ द नेकेड आई, सो इट इज टेस्टेड बाय बॉइलिंग इट. यू विल फाइंड हाइड्रोजन कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट विल रिमेन इन द यूटेंसिल एंड यू विल फाइंड दिस थिंग. सो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज सॉल्युबल इन वाटर, दिस इज ट्रू. वाटर इज मेड अवेलेबल, दिस इज ऑल्सो ट्रू. एंड रिमेनिंग यू गाइज प्लीज ट्राई बाई योर सेल्फ एंड लेट मी नो इफ यू आर एबल टू डू और नॉट. सर्कल द ऑड वन, आई एम जस्ट डूइंग द सेकेंड वन, रिमेनिंग यू हैव टू डू बाई योर सेल्फ. स्ट्रीम, ओके, this is and you have to give the reason also. Stream, lake and river and the sea. I think this is the answer is the sea is the odd one over here, because it is an you can say it has a saline water, right? And it has a saline water. If I talk about these things, it has a you can say ki meethe pani ka source hai. This is a source of saline water, right? Now answer in brief. इसने पूछा है व्हाट इज सॉल्ट वाटर आर नोन एज, सॉल्ट वाटर आर नोन एज द सलाइन वाटर एंड दे कंटेन सॉल्ट्स, दैट्स व्हाई दे आर नोन एज द सलाइन सॉल्ट वाटर, राइट? नेम अ क्रॉप विच नीड्स अ लॉट ऑफ वाटर टू ग्रो. सेकेंड का आंसर मैं बेटा आपको लिख देती हूँ, दैट इज, इट इज नोन एज द सलाइन वाटर. दिस इज सलाइन वाटर. मैं सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर लेती हूँ, आपको आंसर खुद ही लिखना है. इन विच स्टेज ऑफ द वाटर डज वाटर वेपर्स चेंज इनटू वाटर. आपको ये बताना है कि वाटर साइकिल की कौन सी चेन में वाटर वेपर्स कन्वर्ट होते हैं वाटर में, राइट? व्हाट इज द नेम गिवन टू द वाटर दैट फिल्स वाटर बॉडीज ऑन द अर्थ सरफेस. अर्थ सरफेस पे जो वाटर बॉडीज फिल होती है उसे नाम क्या दिया जाता है. व्हाट टाइप ऑफ वेल ड्रिल टू रीच एक्वीफायर्स, एक्वीफायर तक पहुंचने के लिए विच टाइप ऑफ द वेल आर डिग इन द अर्थ.
What are the three main sources of the water? Three main sources of the water you need to discuss. Name the substances formed when washing soda is added to the hard water. Yes, I have discussed in your videos, last video. So you have to see that video. What are aquifers? This you need to draw the diagram also for this particular question. ठीक है, तो aquifer मुझे clearly बताना कि aquifer होता क्या है. You write the definition over here and please draw the diagram for this also. And don't make the color, use the color and anything. Just need the pencil. Name a crop which needs a lot of water. तो water grow करने के लिए you need a paddy. Paddy is basically the rice. Name a structure that allow the infiltration of rainwater from the building deep. This also I need the diagram. Now filling the blanks is there. Okay, so is the Indian that state gets the rainfall least? This answer you will find where the in your textbook where the map, Indian map is there. उसी के साइड में बेटा one of the para is there where you will find the least rainfall area. Hardness of water can be removed by boiling. Which hardness of the water is removed by boiling is the permanent hardness of water, which can't be right. So this is permanent hardness of water. Permanent hardness of water can't be removed by the boiling. Vast stores of the water found in the cracks below the water table are known as and irrigation techniques prevent the water wastage. This you have to do by yourself, right? Now this is an intermediate worksheet. We considered water as renewable sources. Why? Because water can be used again and again, and this can be reversed by the help of the water cycle also, right? So मैं यहाँ पे बता सकती हूँ कि जो तुम्हारी water cycle होती है, from the water cycle I can get the water again and again on the surface of the earth, right? Differentiate between the surface water and the ground water. Surface water which is there on the surface and the ground water which is inside the earth, right? We have to dig that water to get that water, right? On the surface pe water aapko visible hai hi. So differentiate between permanent, and this is very very important for your future point of view. Please make sure ki you will learn it as soon as possible, right? This I have discussed so many times. You can write from the video also. Suggest two ways in which the water can be conserved at home. One of the following is there, that rooftop harvesting, and एक तो rooftop harvesting कर लो और एक कंजर्व करना है ना, और मिनिमम यूज ऑफ वाटर कर लो एट होम, राइट? सो दिस आंसर आई नीड द फुल एक्सप्लेनेशन फॉर द रूफ टॉप हार वाटर एंड व्हाट यू कैन डू फॉर प्रिजर्विंग द वाटर. आई नीड दैट. आई नीड द डायग्राम आल्सो विद दिस. यू कैन राइट द टू थ्री लाइंस ऑन द रूफ टॉप वाटर एंड ड्रॉ द डायग्राम आल्सो, सो दैट की द आइडिया विल बी क्लियर व्हाट डू यू मीन बाय रूफ टॉप वाटर, राइट? Now this is an advanced sheet. The advanced sheet does not mean ki it is very advanced or very hi-fi or very tough. It is basically just you have to go beyond your limits and think about this thing, right? So it is sometimes it does not belongs to your full chapter, but it is belong to your chapter along with your thinking is important in the advanced sheet and nothing else, right? I'm just discussing जो हो सकता है वो करा देती हूँ. Why do the crops of the food and lifestyle of the Rajasthan is differ from the Assam, right? So देखो, अब हमें तो नहीं पता, ये ना कहीं पे डिस्कस भी हुआ होगा. तो राजस्थान और आसाम में फर्क क्या है? आसाम में रेनफॉल एरिया बहुत ज्यादा है, जहाँ पे बारिश बहुत ज्यादा होती है, तो उस हिसाब से उनका रहन सहन है. बट राजस्थान इज कंसिडर्ड टू बी लेस. सम ऑफ द एरियाज ऑफ द राजस्थान हैव
मतलब ज्यादातर ही राजस्थान के कुछ एरिया ऐसे हैं जिसमें कि बारिश बहुत कम होती है, तो उस हिसाब से उनकी क्रॉप डिसाइडेड की जाती है। जैसे अगर मैं कहूँ कि आसाम में मुझे पैडी ग्रो करना है, तो आई कैन ग्रो द पैडी, बट आई कॉन्ट ग्रो द पैडी इन द राजस्थान। टाइप ऑफ द फूड डिफर करता है डिपेंडिंग अपॉन द वॉटर, राइट? वॉटर जहां पे ज्यादा है वहां पे उस टाइप की फसल ग्रो करेंगे, जहां पे कम है वैसे ही, और डिपेंडिंग अपॉन दैट थिंग देयर फूड्स आर डिफरेंट, देयर लाइफ स्टाइल्स आर डिफरेंट, राइट? ओके, तो सिर्फ तुम्हें ये आंसर किस बेसिस पे देखा देना है बेटा? रेनफॉल पे, और अगर आप और बेसिस पे देना चाहते हो दैट इज वेल एंड गुड, राइट? तो रेनफॉल बेसिकली मेरे लिए है कि रेनफॉल आसाम में बहुत ज्यादा है, राजस्थान में कम है, जिस हिसाब से फूड क्रॉप एंड लाइफ स्टाइल उनका थोड़ा सा डिफरेंट है। एंड मोर पॉइंट्स यू कैन ऐड फ्रॉम योर सेल्फ, नो इशू, राइट? वॉट टाइप ऑफ इरीगेशन वुड यू एडवाइज फॉर एन एरिया विद लिमिटेड सप्लाई ऑफ वाटर, लिमिटेड सप्लाई ऑफ वाटर? तो यू कैन से कि जिस क्रॉप को कम तुम्हें पानी लगता है वो कर सकते हो, एक तो वो ग्रो कर लो, और दूसरा पानी इज नेसेसरी, राइट? तो मैं ऐसा पानी का इरीगेशन करूंगी, जैसे डिप इरीगेशन कर सकते हैं कि यू कैन से ड्रिप इरीगेशन में क्या होता है कि पूरे पाइप में सिर्फ वेरी स्मॉल होल्स आर देयर, वेन इट इज रिक्वायर्ड द वॉटर विल गो आउट, अदरवाइज वॉटर विल रिमेन इन द पाइप ओनली, राइट? तो ऐसे इरीगेशन मैं यूज करा सकती हूँ। वॉट डज डीसैलिनेशन हेल्प्स इंक्रीज द अवेलेबिलिटी ऑफ द ड्रिंकिंग वॉटर? हाउ डज डीसैलिनेशन हेल्प्स इन इंक्रीज द अवेलेबिलिटी ऑफ द वॉटर? डीसैलिनेशन से अगर मैं ये कह सकती हूँ कि इफ आई रिमूव द सलाइन थिंग फ्रॉम दैट वॉटर, सो दिस इज हेल्पफुल फॉर द ड्रिंकिंग, राइट? जो हमारे घरों में आरओ लगा हुआ है, दैट इज द रिवर्स ऑस्मोसिस, तो वो काम क्या कर रहा है, खारे पानी को मीठे पानी में कन्वर्ट कर रहा है, दैट इज दिस, राइट? और रिमेनिंग टू ट्राई योर सेल्फ, और इफ यू आर नॉट एबल टू विल डिस्कस, राइट? देन डू यू थिंक दैट स्टॉपिंग वॉटर पॉल्यूशन इज अनदर वे ऑफ वॉटर कंजप्शन? डू यू थिंक? आओगी दिस यू थिंक बाय योर सेल्फ, किसी को लगता है नहीं तो वो नहीं भी लिख सकता है। आई थिंक यस, आई थिंक फ्रॉम माई साइड इट इज यस, बिकॉज देखो अगर मैं पानी को गंदा कम करूंगी तो ऑब्वियसली बात है वो कंजर्व ही हो रहा है। अगर मैं गंदा कर दूंगी तो वो आइदर इट विल गो इन टू द ड्रेन, और आइदर इट विल बेसिकली पॉल्यूटिंग द रिवर्स एंड रिवर अगेन पॉल्यूटिंग द ओशंस, बिकॉज एवरीथिंग इज गोइंग डायरेक्टली इन टू द ओशन ना, एट द एंड एवरीथिंग इज गोइंग इन टू द ओशन। तो सीधा लिंक हमारे घरों से नदियों को जाता है, नदियों से सारा लिंक किसको जाता है बेटा, समुद्र को जाता है, अदर ओशंस को जाता है। तो बेसिकली अगर मैं उसी पानी को पल्यूट ना करूंगी तो पल्यूट, इफ आई एम नॉट पल्यूटिंग दैट वाटर, दैट कैन बी वाटर कंजर्वेशन, ठीक है? आई कैन यूज दैट वाटर सम फॉर सम अदर पर्पज, राइट? राइट? एन इंक्रीज इन द टेम्परेचर ऑफ द वॉटर बॉडी ड्यू टू द राइज रिलीज ऑफ हीट वॉटर, हॉट वॉटर यूज इन द इंडस्ट्रीज इज नोन एज थर्मल पॉल्यूशन। हेयर ही इज गिविंग द डेफिनेशन ऑफ द थर्मल पॉल्यूशन ऑल्सो। हॉट वॉटर आर रिलीजिंग फ्रॉम द इंडस्ट्रीज, दे आर कॉजिंग द थर्मल पॉल्यूशन इन द वॉटर बॉडी। अ सडन वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर किल्स द मेनी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म। इफ दैट वॉटर इज गोज इन टू द वॉटर स्ट्रीम, सपोज दैट दिस इंडस्ट्री इज देयर एंड द वॉटर इज रिलीजिंग एंड गोइंग इन टू द वॉटर बॉडी, तो वॉट विल हैपन? This is a hot water and sudden change in the temperature of the water. What is happening? Sudden change. It will kill the microorganism. It will kill the aquatic life, fishes, plants, and all these things. Okay, this is known as a thermal shock for them. Why do you think this happen? This is happening because we are not treating the water properly before discharging into the river. हम लोग पानी को जो इंडस्ट्रीज में पानी इतना यूज हो रहा है उसे नदियों में डालने से पहले उसे डिस्चार्ज ही नहीं कर रहे हैं। अगर हम डिस्चार्ज करने से पहले उसे ट्रीट नहीं कर रहे हैं, उसे हम ठंडा नहीं कर रहे हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि हम उसे ट्रीटमेंट नहीं दे रहे। अगर मान लो पानी ज्यादा एसिडिक है तो मेक इट न्यूट्रल बाय एडिंग माइल्ड बेस, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन तो सबने ही पढ़ी हुई है, राइट? एसिडिक है तो बेस डाल दो, बेस है तो स्लाइटली एसिडिक करके न्यूट्रल करके एंड टेम्परेचर को मेंटेन करके उसमें डाल दे। वी आर नॉट डूइंग दैट थिंग, इंडस्ट्रीज में ऐसा नहीं हो रहा है, दैट्स व्हाई इट इज हैपनिंग, राइट?
and more points if you think you have, you can add in your answer. That is good, and that will be appreciated to you. Thank you, guys.